हेलो किड्स। किड्स कैसे हो आप सब? किड्स आज हम सीखेंगे बर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम, इंग्लिश और हिंदी में। चलो स्टार्ट करते हैं। बुलबुल, BULBUL, बुलबुल। बुलबुल को हिंदी में बोलते हैं बुलबुल। पिकॉक, PEACOCK, पिकॉक। पिकॉक को हिंदी में बोलते हैं मोर। फ्लेमिंगो, FLAMINGO, फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में बोलते हैं राजहंस। वुडपेकर, WOODPECKER। वुडपेकर। वुडपेकर को हिंदी में बोलते हैं कठफोड़वा। किंगफिशर, KINGFISHER। किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में बोलते हैं रामचिड़ैया। तो किड्स, हमने इस वीडियो में सीखा वर्ड्स नेम, पक्षियों के नाम, इंग्लिश और हिंदी में। चलो इसका रिवीजन करते हैं। बुलबुल। बुलबुल को हिंदी में बोलते हैं बुलबुल। पिकॉक। पिकॉक को हिंदी में बोलते हैं मोर। फ्लेमिंगो। फ्लेमिंगो को हिंदी में बोलते हैं राजहंस। वुडपेकर। वुडपेकर को हिंदी में बोलते हैं कठफोड़वा। किंगफिशर। किंगफिशर को हिंदी में बोलते हैं रामचिड़ैया। तो किड्स, आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को प्यारा सा लाइक और ऐसी वीडियो देखने के लिए हमें सब्सक्राइब जरूर करें। हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय किड्स।